अपने पास रॉयल ट्रांस में रिसेंटली स्टॉक आया है बाओफैंग का। यहाँ पर वॉकी टॉकीज बहुत ज्यादा ही अच्छे क्वालिटी के वॉकी टॉकीज रहते हैं। यहाँ पर बेसिकली अगर आपको समझ लो कोई सा बिजनेस है और जिसमें आपको अपने स्टाफ से कॉन्स्टेंटली बात करना है, किसी से भी कॉन्स्टेंटली बात करना रहता होगा, तो उसके लिए एकदम बेस्ट चीज होने वाला है वॉकी टॉकीज। फोन में भी आप कर सकते हो, बट वॉकी टॉकी में क्या है, फास्ट होगा और एफिशिएंट होगा आपका बात। यहाँ पर ये आपको आराम से ओपन एरियाज में अप टू 2 किलोमीटर रेंज दे देता है, और क्लोज एरिया में आपको 1 किलोमीटर तक का फिर भी रेंज मिल जाएगा। काफी ज्यादा अच्छे क्वालिटी के वॉकी टॉकीज होते हैं, और वो भी बेस्ट रेट्स में सिर्फ और सिर्फ आपको रॉयल ट्रांस में मिलेंगे। ये अभी जा रहा है एक पीस में, मतलब यहाँ पर 2 पेयर रहता है वॉकी टॉकी का, और उसका चार्जर वगैरह और बैटरी पैक सब कुछ रहता है इसमें इंक्लूडेड पूरे बॉक्स में। एक पीस अभी जा रहा है वेस्ट बंगाल। अगर आपको भी चाहिए रहेगा ऐसे कोई से भी आइटम, तो नंबर पे दिया हुआ है, फटाफट से जाओ और अपना ऑर्डर प्लेस करो।